بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی تقریب ہم نے ایجوکیشن کمیٹی کے ساتھ ایک سلسلہ شروع کی ہے کہ کتابیں تو ہم پڑھتے ہیں لامی ہم جانتے ہیں لیکن اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے اس کے لیے نئے ممبران خصوصاً ان کے لیے رہنمائی ہمیں مارا ایک پریکٹیکل ورکشاپ کے اوپر سیریز کرنے کا کہا گیا ہے جس پر سیل ٹیکس میں ہمارے پاس ایک ہی نام آتا ہے اور ہمارے پیٹرن وہ بھی متعدد ایسے مارتے والے محمد رمضان صاحب وہ بھی شدید تحلیل ہے تو ان کے لیے بھی آج ہم دعا کروں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو صحت دے اور تو صدر کے بغیر مجھے بھی عجیب سا فیل ہو رہا ہے آج تو صدر نہ صحیح ان کے آفس میں ہمارے محمد صدر صاحب ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لے آئیں ان کی نمائندگی ہمارے محمد صدر صاحب کریں گے محمد صدر صاحب جی ابھی آ جاتے ہیں وہ ان شاء اللہ وہ ہمیں اسٹیج پہ آئیں گے آج آج کے ہمارے اسپیکر محمد صحیح صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنی نشست پہ تشریف لے آئیں مولانا خادم حسین مدلا صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں انیس الرحمان صاحب بھاول پور سے آئے ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اس باب برکت مہینے کی یہ پہلی تقریب ہے ہماری اور داتر رسول مقبول کی سعادت کے لیے میں گزارش کروں گا جناب خلیل احمد صاحب سے کہ وہ داعش پر تشریف لائے اور داتر رسول مقبول سے ہمارے دلوں کا منور کریں وسلم عليك يا حبيب الله میں لب کشا نہیں ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور میں بے التجا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور میں بے التجا ہوں میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں میں محفل حرم کے
आदाब जानता हूँ, मैं लब कुशा नहीं हूँ। ये रोशनी सी क्या है, खुशबू कहाँ से आई? ये रोशनी सी क्या है, खुशबू कहाँ से आई? शायद मैं चलते चलते शायद मैं चलते चलते रौले तक आ गया हूँ, मैं लब कुशा नहीं। कोई तो आँख वाला गुजरेगा इस तरफ से, कोई तो आँख वाला गुजरेगा इस तरफ से, तैबा के रास्ते में मैं मुंतजर खड़ा हूँ। तैबा के रास्ते में मैं मुंतजर खड़ा हूँ, मैं लब कुशा नहीं हूँ। तैबा के सब कदागर पहचानते हैं मुझको, तैबा के सब गदागर पहचानते मुझको। मुझको खबर नहीं थी मैं इस कदर बड़ा हूँ, मुझको खबर नहीं थी मैं इस कदर बड़ा हूँ, मैं लब कुशा नहीं हूँ। और महवे इल्तजा हूँ मैं महफिले हरम के, आदाब जानता हूँ। اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله جتنے بھی ہاتھ ہیں عبادتاں میں ہوتے ہیں سب کی نیک اعمال کی قبولیت دے، یا اللہ سب کی دلی خواہشیں پوری فرما، یا اللہ جو سارے ہمارے پیٹرن اور ہمارے صدر صاحب بیمار ہیں یا اللہ انہیں صحت کاملہ دے، یا اللہ سکھی جتنے بھی صاحبان بیٹھے ان کے گھروں میں جہاں بھی جو بیمار ہیں یا اللہ سب کو صحت کاملہ عطا فرما، یا اللہ ان کے کاروبار رزق میں برکت و وسعت عطا فرما، یا اللہ انہیں رزق حلال عطا فرما، یا اللہ انہیں کسی کی محتاجگی سے بچانا، یا اللہ ان کو اولاد کی خوشیاں نصیب فرما، یا اللہ ان کے پریشانیاں دور فرما، یا اللہ ان سب کی پریشانیاں دور فرما، یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ہر مسلمان اپنے فضل کرم کی رحمت کی چھت عطا فرما، یا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ممبران کی فیس کے لیے مجبور ہے، جو ممبران اپنی فیس دینا چاہتے ہیں تو وہ بار اٹینڈنٹ کو آج دے دیں، تو ان شاء اللہ اگلے ہفتے میں آپ کو رسیدیں، اگر آپ کہیں گے بائی کوریئر تو بائی کوریئر بھجوا دیں گے، اگر آپ کو چکر لگے گا بار روم میں تو آپ کو بار روم سے آپ لے لینا،
और मोहम्मद सफदर साहब से गुजारिश है कि आप स्टेज पर अपनी पेशकश को तशरीफ ले आएं। तकरीब को अमला आखिर में आज का झंडे पर मोहम्मद सईद साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आगे बढ़ाएं और जो इनके पास अपना नॉलेज है, इनका एक्सपीरियंस है, वो आप साथियों के साथ शेयर करें। मेरी इनसे गुजारिश भी होगी कि इस सेक्शन को इंटरेक्टिव रखें ताकि किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं हो। अगर कहीं पर आता है तो वो वहीं सवाल करके वो पूछ कर अपनी क्लैरिटी को वो क्लैरिटी कर ले और उसको रिजॉल्व कर ले। बाद आखिर में क्या होता है कि तकलीफ का वक्त मुख्तसर होने की वजह से सवाल जवाब रह जाते हैं और तसंगी बाकी रह जाती है। तो इस वर्कशॉप का मकसद भी हमारा यही है कि किसी के जहन में कोई प्रॉब्लम प्रैक्टिकल ना आए। ज्यूरिटिकली तो अगर आप लोग की प्रॉब्लम आए तो हम हाजिर हैं, हम बाद में बैठे हैं, लेकिन अगर कोई चीज़ समझाते हुए कोई कॉलम को फिल करते हुए आपको डेमो देंगे, आप डेमी डाटे के साथ हो, तो अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो उसको उसी वक्त आप उनसे पूछें और आप उसको रिजॉल्व करें। अब मैं मोहम्मद सईद साहब से गुजारिश करूंगा कि वो प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। आज का टॉपिक सिंटेक्स ऑन फार्मास्यूटिकल कॉन्टिनर एंड फाइलिंग्स। इस हवाले से इसको मुख्तलिफ केसेस में मुख्तलिफ कैटेगरीज में मैंने डिस्ट्रीब्यूट किया है। सबसे पहले मैं इसका जो लॉ सिंटेक्स एक्ट जो है वो क्या कहता है उसके लिए एक मैंने स्लाइड है और क्या की है उसको मैं थोड़ा सा ब्रीफ करने के बाद इसका जो सेकंड फेज होगा वो सिंटैक्स की रिटर्न हम खत्म करेंगे। सबसे पहले हम सिर्फ थ्रेटिकली क्या है वो लॉ क्या कहता है, लॉ की रिक्वायरमेंट क्या है उसको हम डिस्कस कर लेंगे। उसके लिए इसको फार्मास्यूटिकल या कॉटन फिलर ऑयल मिल है इसको जो जितने भी फेजेज होंगे फार्मास्यूटिकल में तो मेन है कॉटन फिलर एंड ऑयल मिल में है कॉटन लिंब की रैदा फिक्सेशन है, कॉटन सीड की रैदा, सीड ऑयल केन की रैदा, सीड ऑयल की रैदा, शर्ट की रैदा। हर फेज के बाद जैसा कि जनाब शक्ति साहब का कि हर उसके साथ ही इसकी जो टेक्निकली अगर किसी का कोई क्वेश्चन होगा तो रहता रहता हम उसको देख लेंगे ना कि जो है वो एंड पे देखेंगे। प्रैक्टिकल इसके जो प्रॉब्लम्स हैं जो जो प्रैक्टिकली प्रॉब्लम है वो हम जब बाद में इसके बाद सिंटेक्स की रिटर्न में उसको मिलाऊंगा। सिंटेक्स की रिटर्न का जो प्रॉब्लम होगा वो आपने बाद में डिस्कस करना है। इसमें सबसे पहले फार्मास्यूटिकल की टैक्सेशन है जी टिल 14 जनवरी 2022 से पहले ये जो फार्मास्यूटिकल गुड्स थी वो एग्जेम्प्ट थी। अब 14 जनवरी 2022 के बाद क्या हुआ, 15 जनवरी 2022 को एक फाइनेंस सप्लीमेंट्री एक्ट 2022 आया और उसमें जो है वो जो पिछली गवर्नमेंट ने कुछ बहुत सारी चीज़ें की अशिया थी जिसके ऊपर जो है वो जीरो रेटिंग थी या एग्जेम्पशन थी वो इस गवर्नमेंट ने वो जो जीरो रेटिंग या एग्जेम्पशन थी वो विड्रॉ कर दी। उसके बाद फाइनेंस बिल 2022 आया
वो जो पिछली गवर्नमेंट की जो ये थी जो विड्रॉल थी, काफ़ी सारी टैक्स जो है वो इम्पोज किया था, वो दोबारा से जो है वो उनको जीरो रेट कर दिया गया या एक्सेप्ट कर दिया गया या उसके ऊपर रिड्यूस रेट जो है वो सेल्स टैक्स इम्पोज कर दिया गया। उनमें एक प्रोडक्ट फार्मास्यूटिकल भी है, फार्मास्यूटिकल 14 जनवरी 2022 तक एक एक्सेप्ट था अंडर सेक्शन 13, ये सीरियल नंबर 104 और सीरियल नंबर 105 छठा शेड्यूल टेबल 1 में ये इसकी मौजूदगी जो है वो इसकी इसकी जाहिर करती थी कि ये चीज़ें जो है वो एक्सेप्ट थी। 104 में जो है वो फिनिश गुड्स थी और 105 में इसका वॉ मटीरियल था। 15 जनवरी 2022 फाइनेंस सप्लीमेंट्री एक्ट 2022 इसकी एग्जम्पशन जो थी वो विड्रॉ करके इसको जीरो रेट कर दिया गया। इसका इम्पैक्ट क्या होगा, बटवीन डिफरेंस बिटवीन एग्जम्पशन एंड जीरो रेट टैक्स नहीं होगा, जबकि जो इसको मैन्युफैक्चरर थे या इम्पोर्टर थे एट द टाइम ऑफ इम्पोर्ट या एट द टाइम ऑफ मैन्युफैक्चरिंग अगर कोई इनपुट टैक्स पे किया था तो वो इनको इनका रिफंडेबल बन गया। ये 15 जनवरी 2022 से लेकर 30 जून 2022 तक का पीरियड भी था कि फार्मास्यूटिकल के जो मैन्युफैक्चरर या इम्पोर्टर थे वो अपनी इनपुट टैक्स के ऊपर रिफंड जो है वो क्लेम कर सकते थे। इनके लिए बाकायदा तौर पर सेल्स टैक्स रिफंड के जो रूल्स थे वो प्रोसीजर था वो भी पब्लिश हुए थे। वो मेरा ख्याल है कि अब जो है उनकी अहमियत नहीं रही, क्योंकि अगर कोई फार्मास्यूटिकल का जो मैन्युफैक्चरर है वो एक्सपोर्ट करेगा तो जनरल एक्सपोर्टर के तहत उसका रिफंड जो है उसको मिल जाएगा। ताहम वो जो रूल जो थे स्पेशल फार्मास्यूटिकल गुड्स की सप्लाई के ऊपर लोकल सेल के ऊपर जीरो रेट होने की वजह से वो जो है वो गैर फार है। अब करंटली इसकी सिचुएशन ये है, इसमें काफ़ी जो है वो जब से 1 जुलाई 2022 से एक इम्प्लीमेंटेशन इसकी हुई तो अभी भी जो है वो इसमें डिटेल मैसेज है वो 1 जुलाई 2022 को शायद उन दिनों में किया था। इसके ऊपर सेल्स टैक्स 1% तो है, साथ इसमें 236G 236H इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में वो भी अप्लाई होगा। मैं बहरहाल इसको सेल टैक्स की तरफ ही रहूँगा कि 1% एट द टाइम ऑफ इम्पोर्ट या मैन्युफैक्चरर एट द टाइम ऑफ सप्लाई, ये 1% टैक्स चार्ज करेगा। इसकी जो है वो सब्सिक्वेंट सप्लाईज जो है वो सारी की सारी एग्जेम्प्ट होंगी। ये सच लाइक अगर हम माजी में जाएं तो स्पेशल प्रोसीजर रूल जो स्पेसिफिक गुड्स 2007 था उसमें ये कैटेगरी के लिए जो मेंशन थी वो एक्स्ट्रा टैक्स वहां पे तो था 17+3% एक्स्ट्रा टैक्स था। ताहम जिन प्रोडक्ट के ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स 3% पे होता था तो उसकी जो सब्सिक्वेंट सप्लाई जो थी वो एग्जेम्प्ट थी, उनमें और इस सप्लाई में कोई फर्क नहीं है। उनकी एग्जम्पशन क्वेश्चन था कि इसकी एग्जम्पशन कहाँ होगी, उनकी एग्जम्पशन भी उसी प्रोसीजर में दी गई थी स्पेशल प्रोसीजर रूल 2007 और इसकी एग्जम्पशन भी इटसेल्फ ये अब सीरियल नंबर 81 और 82 में फॉर करती हैं। ये फार्मास्यूटिकल गुड्स 81 एंड 82 ऑफ टेबल 1 ऑफ 8 शेड्यूल। अब इसमें जनरल हमारे लोग यहाँ पे बैठे हुए दोस्त हैं काफ़ी सारे, उनके जो केसेस अगर उनको डिस्कस करें तो 82 में शायद फॉल नहीं करते क्योंकि 82 में है वॉ मटीरियल और इंग्रेडिएंट्स ऑफ वॉ मटीरियल, 81 में है फिनिश गुड्स ड्रग्स जो स्पेसिफाइड हैं ड्रग्स एक्ट के तहत वो ड्रग्स और उसका ECT कोड भी HS कोड भी 3006 होगा। इसमें जो 81 में फॉल करती हैं कि इसका मैन्युफैक्चरर या इंपोर्टर अगर कोई सेम स्टेट गुड्स इंपोर्टर ने इंपोर्ट किए हैं और उसने वैसे ही बेच देनी है तो वो एट द टाइम ऑफ इंपोर्ट टैक्स पे करेगा, सेल करते वक्त वो टैक्सेस पे चार्ज नहीं करेगा। मैन्युफैक्चरर अलबत्ता एट द टाइम ऑफ सप्लाई टैक्स चार्ज करेगा, होगा कितना 1% एट द टाइम ऑफ इंपोर्ट या एट द टाइम ऑफ सप्लाई बाई मैन्युफैक्चरर। इसकी जो सब्सिक्वेंट सप्लाई जो होगी वो एग्जेम्प्ट होगी, उसके लिए अलहदा से कोई प्रोविजन लॉ में मौजूद नहीं है। सीरियल नंबर 81 ऑफ टेबल 1 ऑफ 8 शेड्यूल उसी के तहत इसकी एग्जेम्प्शन भी होगी। इसमें एक रिस्ट्रिक्शन वही के इनपुट टैक्स की एडजस्टमेंट नहीं है, अगर मैन्युफैक्चरर कोई एट द टाइम ऑफ इम्पोर्ट वॉ मटीरियल भी अगर इम्पोर्ट करता है जिस सीरियल नंबर 82 के तहत तो वो भी सीरियल नंबर 81 के तहत सप्लाई देते वक्त फिनिश गुड्स की तो वो टैक्स जो है वो मैन्युफैक्चरर भी क्लेम नहीं कर सकता एट द टाइम ऑफ परचेज। बाकी अदर पैकिंग मटीरियल हो गया, बिजली का बिल हो गया,
जितना भी इनपुट टैक्स है वो टैक्स जो है वो 1% जो चार्ज करना है उसके अगेंस्ट किसी भी किस्म की जो एडजस्टमेंट है वो अलाउड नहीं है। ताहम जो इसके डीलर डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर रिटेलर हैं वो टैक्स चार्ज नहीं करेंगे क्योंकि उनके ऊपर एट द टाइम ऑफ परचेज वो टैक्स जो है वो पे कर चुके हैं। तो इसमें वाज़े तौर पर मतलबी के मीनिंग बाय दैट डिस्ट्रीब्यूटर डीलर होलसेलर एंड रिटेलर विल नॉट चार्ज एंड डिपॉजिट सेल्स टैक्स ऑन सप्लाई ऑफ फार्मास्यूटिकल्स अगेंस्ट विच सेल्स टैक्स एट द रेट ऑफ 1% हैज बीन डिपॉजिटेड बाय मैन्युफैक्चरर और इंपोर्टर। फार्मास्यूटिकल के लिए ये एक छोटा सा प्रोसीजर था जो कि लॉ में मतलब जो आजकल जो ये अवेयर है अवेलेबल है। मैं अगेन ये कह सकता हूँ कि आज अगर हम देखें तो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट रॉ मटेरियल और इंग्रेडिएंट ऑफ रॉ मटेरियल अगर इंपोर्ट होती है या परचेज होगी तो उसके ऊपर 1% टैक्स चार्ज होगा। और उसके बाद अगर ये गुड्स फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट फिनिश गुड्स अगर सप्लाई होगी या इम्पोर्ट होगी तो उनके ऊपर 1% चार्ज होगा। फर्दर सब्सिक्वेंट सप्लाई जो है वो इसकी एग्जेम्प्ट होगी। इसमें अगर किसी को क्वेश्चन है तो थ्योरेटिकली प्रैक्टिकली हम इसे बाद में देख लेंगे। इसमें अगर थ्योरेटिकली अगर किसी का कोई क्वेश्चन किसी दोस्त का है तो मैं इसे सर इसमें मैंने अर्ज की के सीरियल नंबर 81 तो इसमें है ही नहीं है एग्जैक्ट नंबर है नहीं सर वो एग्जैक्ट में नहीं है। मैंने ये पहले भी उसका माजी में भी हिस्सा उसका बताया कि ये छठे शेड्यूल में इसकी वो लाजमी थी कुछ छठे शेड्यूल में इसकी एंट्री होनी चाहिए थी। इसी प्रोविजन में 81 में जो आखिर में कंडीशन दी हुई है उसके ऊपर कैटेगरिकली ये लिखा हुआ है कि ये जो 1% टैक्स मैन्युफैक्चरर या इंपोर्टर एट द टाइम ऑफ इंपोर्ट या सप्लाई जब हम आएंगे वो फाइनल डिस्चार्ज होगा पूरी सप्लाई चेन के। इसमें क्वेश्चन हमारा ये है कि इंट्री को सेल की को किस तरह से वो सर मैं जब किसी प्रैक्टिकली आते हैं सेल टैक्स लीडर की तरफ तो आपका क्वेश्चन का आपका आंसर आपको मिल जाएगा। अच्छा मतलब सर है कि जब हम इसको क्लास 81 और 82 है इन मर्ज करके इनमें फिर हम जो है ना वो कर देते हैं एक एग्जांपल देते हैं हम मतलब उधर से मैन्युफैक्चरर से उधर से इंपोर्टर क्योंकि इंपोर्टर ने भी आगे सप्लाई देनी है और मैन्युफैक्चरर ने भी आगे सप्लाई देनी है इनको हम एक बना देते हैं उधर से के जो 81 में है कि अच्छा जी ये फर्दर अगेन सप्लाई अच्छा अब उसको हम अलग कर देते हैं। क्या ये जो इंपोर्टर है वो एट द टाइम ऑफ इम्पोर्ट सप्लाई दे दी फर्ज करो मुझे दे दी उसने 1% चार्ज कर लिया तो अब वो जो अगला परचेजर है वो उसको कैसे मतलब डील करेगा। सर इसमें इसमें मलिक साहब जो सीरियल नंबर 82 है वो फिनिश गुड्स के तरफ से डील नहीं करता। फिनिश गुड्स उसमें नहीं है उसमें इंग्रेडिएंट्स एंड इंग्रेडिएंट रॉ मटेरियल के इंग्रेडिएंट्स और रॉ मटेरियल उसमें आता है फार्मास्यूटिकल का मैन्युफैक्चर के लिए मैन्युफैक्चर करके फिर आगे सप्लाई देती है उसका क्या कहते हैं 82 है प्योरली मैन्युफैक्चरिंग को मैं बता देता हूं। अगर तो किसी ने इंपोर्ट की raw material या ingredients of raw material at the time of import importer जो है वो commercial importer को tax pay कर देगा subsequent वो supply देगा वो taxable नहीं है वो exempt है। आप आ जाए manufacturer itself जो है वो अगर import करता है manufacturer है वो raw material या ingredients of raw material import करेगा तो वो उसके ऊपर 82 serial के तहत tax जो है वो जमा पाएगा। आप करते हैं या लोकल परचेज करते हैं उसकी प्रोडक्ट बना के फिर उसे मार्केट करते हैं। देखिए जो चीजें लोकल मैन्युफैक्चरर ने इंग्रेडिएंट्स या रॉ मटेरियल के इंग्रेडिएंट्स अगर लोकल मैन्युफैक्चरर ने मैन्युफैक्चर किए हैं देन वो भी उसके ऊपर 1% टैक्स चार्ज करेगा एट द टाइम ऑफ सप्लाई चार्ज करेगा पे करेगा क्योंकि चार्ज तो है ना तो आगे उसने सेल करनी है तो वो तो एग्जांपल सर वो चार्ज करेगा चार्ज करके पे करेगा
चार्ज करके वो पे करेगा। अच्छा अब वहां पे 81 में है सेल की बात, फिर सप्लाई की बात। अब क्या सप्लाई, इसीलिए मैंने अलग किया था, क्या सप्लाई उसकी फर्दर, फर्ज करो मैंने परचेज कर लिया मैन्युफैक्चरर से या इंपोर्टर से, अब मैं परचेज करके मुझे 1% की उन्होंने इनवाइस भी दे दी कि अच्छा जी हमने आपका फसल डिस्चार्ज जो है वो ले लिया। अब जहाँ पे 81 में सप्लाई की बात है, क्या मुझे फिर वही 1% देना पड़ेगा इन एडिशन कि ऑलरेडी मैंने 1% दे दिया? आपको देना पड़ेगा कि जो आप पहले इनपुट टैक्स जो परचेज के ऊपर लेके आ रहे हैं वो आप अंडर सीरियल नंबर 82 वो रॉ मटेरियल या इंग्रेडिएंट्स के ऊपर दे रहे हैं, आपने उसकी शेप कर दी चेंज। जब आपने उसकी शेप चेंज कर दी वो अब फिनिश गुड्स की सूरत में आ गई, वो आपकी मेडिसिन जो है वो बन गई। पहले आपकी मेडिसिन नहीं थी, उसका नाम कुछ और था, उसकी हेडिंग कुछ और थी, वो मीजल की हेडिंग उसका कुछ और था। आपने उसकी हेडिंग चेंज कर दी, टेस्ट जो है उसके ऊपर 1% आपको चार्ज करना पड़ेगा। मेरा इशारा है डिस्ट्रीब्यूटर की तरह, यानी वो ना मैन्युफैक्चरर है ना इंपोर्टर, उसने आगे जब सप्लाई देनी है तो वो क्योंकि 81 में है इंपोर्ट एंड सप्लाई। इंपोर्ट सर मैं आपकी बात समझाऊं कि जो 82 है उसमें तो आप डिस्ट्रीब्यूटर को निकाल सकते हैं, बिल्कुल वो मैन्युफैक्चरर है, उसको वो बात रह गई आपको इस स्टेज ऑफ इंपोर्टर एंड मैन्युफैक्चरर। अब जो मैन्युफैक्चरर जो सीरियल नंबर 81 के तहत टैक्स चार्ज करेगा तो वो बकायदा तौर पर मैंने यहाँ पे ये चीज जो है वो हाईलाइट की है कि इसके डिस्ट्रीब्यूटर डीलर होलसेलर रिटेलर जितने भी लोग आएंगे उनके उनके ऊपर जो है वो इसकी टैक्सेशन जो है वो नहीं लागू होगी, वो ये अशिया जो है वो एक्सेप्ट। आप डिस्ट्रीब्यूटर हैं कि सब सर आप मैन्युफैक्चर से लिए आपने प्रोडक्ट ली आपके परचेज के ऊपर 1% टैक्स आ रहा होगा, आपने वही चीज़ें जो है वो उठा के सप्लाई में लाजमी तौर पर डालनी है लेकिन उसके ऊपर आप टैक्स चार्ज जमा करेंगे और जो 1% आपकी परचेज में आ रहा होगा उसको आप इनएडमिसिबल कर देंगे। सर वो देखिए ना अब इम्पोर्ट और सप्लाई की बात है, या तो आपका इशारा है कि इम्पोर्ट और सप्लाई एक ही चीज़ है लेकिन इम्पोर्ट करके उसने तो सप्लाई देनी है, मेरा इशारा है आगे फर्दर जो परचेज करनी यानी दूसरे हाथ में जब आ गया माल, अब उसने अब अगर सप्लाई को अगर बेस बनाए तो मेरा ख्याल है कि उसमें फिर 1% चार्ज होगा, और अगर हम वो करें कि पीछे उसने दे दिया उसने आगे वो ले लिया लेकिन फिर उसके बाद जिस तरह की अभी बात की उन्होंने कि क्लास कौन सी वो आएगी उसके लिए फर्दर सप्लाई के लिए, उसके लिए तो किसी शेड्यूल में भी कोई क्लास नहीं है, मेरा ख्याल है कि 1% इस शेड्यूल में नहीं क्लास मौजूद है। नहीं मैंने आज पहले किया कि जब हम प्रैक्टिकल की तरफ आएंगे तो फिर सीट टेस्ट रिटर्न आप ओपन करके देख लेते हैं, अगर उसमें मौजूद नहीं होगी देन आप ये क्वेश्चन कीजिएगा। ठीक है आपका क्वेश्चन आपकी क्वेश्चन का आंसर या जो एम्बिग्युटी है वो मेरा कहना है जब हम सीट टेस्ट रिटर्न क्रिएट करेंगे तो वहां पे ये क्लियर हो जाएगा। सर जो मैन्युफैक्चरर आगे इनवॉइस दे रहा है सेशन चल रहा है अगर वो अनरजिस्टर्ड पर्सन को इनवॉइस करता है क्या वो फर्दर टैक्स भी लगता है? आपको तयन उसका करना पड़ेगा, वो जो सेक्शन 2 उसकी सब क्लास 43A है उसमें जो पैरामीटर्स दिए हुए हैं वो यार्ड स्टिक्स हैं वो उनको आप देखेंगे कि वेदर बायर इज लायबल टू बी रजिस्टर्ड और नॉट। इफ बायर इज लायबल टू बी रजिस्टर्ड देन यू हैव टू पे फर्दर टैक्स अंडर सेक्शन 3 का। दूसरा जब ये इंपोर्ट कर रहे हैं कन्वेंशनल इंपोर्टर है या मैन्युफैक्चरर क्या उसके ऊपर जीएसटी लगना चाहिए? नहीं ये एक और राय है जी आपका क्वेश्चन लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए, हम तो पूरे पाकिस्तानी फॉर्म कहते हैं हमारे को टैक्स होना ही चाहिए ना हम देना चाह रहे हैं लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए ये एक अलग बात है ये अलग टॉपिक है ये क्वेश्चन रेलेवेंट नहीं है मेरे लिए हम बाद में डिस्कस करते हैं। यहां तो फिक्स टैक्स का ये शेड्यूल आ गया ना 1% तो फिक्स ही करते हैं फिर फर्दर टैक्स लगे फर्दर टैक्स लगेगा। अब
ये 1% टैक्स चार्ज हो रहा है, ये इंपोज किया गया है, ये अंडर सेक्शन 3 है। अंडर सेक्शन 3 जहां पे भी सप्लाई होगी तो उसका रेट जो भी है तो फर्दर टैक्स है और चार्ज होगा। इंपोर्टर सप्लाई करते नहीं लगे, इंपोर्टर फर्दर सप्लाई नहीं, जो इंपोर्टर ने एट द टाइम ऑफ इंपोर्ट कर दिया और वो जब सप्लाई देगा तो वो जब से टैक्स चार्ज ही नहीं करना, 1% नहीं करना, तो वो एग्जेम्प्ट होगी। जो एग्जेम्प्ट है मेरे देखते हैं वो अंडर सेक्शन 30 चली जाएगी, वो कि उसका सीरियल नंबर 81 ही रहेगा और 8C स्केल शेड्यूल रहेगा, लेकिन वो जब एग्जेम्प्ट है तो वो एग्जेम्प्ट अंडर सेक्शन 30 हो जाएगा। सर वैल्यूएशन भी करेगा डिस्ट्रीब्यूटर अगर उसने 25 या 1% टैक्स पे कर दिया के एग्जेम्प्ट है? ऑब्वियसली वैल्यूएशन करेगा जी, अल्लाह वहां से भी भेजा जाएगा। वैल्यूएशन करके उसे टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, वो तो एमआरपी उस एमआरपी जो बन रहे थे deposited by the manufacturer are included as the case may be, shall be final discharge of tax in the supply chain. No input tax shall be adjusted in the supply chain. लेकिन वो कहते हैं कि supply chain में ही जो है ना कोई tax नहीं है। जी जी भाई साहब, मैंने भी यही बोला था, मैं यही कह रहा हूं, मैं कोशिश कर रहा हूं मैं कि मैन्युफैक्चरर या इंपोर्टर दो डिस्टर्ब हो रहे हैं जो सुनने के लिए आए हैं, अगर जिसने रफ्सा करनी है तो वो बाहर डॉज में ना नीचे बारूम टीवी लगा के बैठ जाए, लेकिन जो सुनने आए हैं उनके लिए ड्राइव एयरबानी वो जरा खबर से तैयार हो जाए, मोबाइल भी बंद कर दें सर, सर कीप साइलेंट कर रहे हैं। मैं भी मनी साहब यही जो है वो एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैन्युफैक्चरर और इम्पोर्टर ये दोनों जो है वो टैक्स चार्ज करेंगे। अब अंडर सेक्शन 3 अगर हम जाएं तो इंपोर्टर एट द टाइम ऑफ इंपोर्ट टैक्स जो है वो चार्ज होता है उससे, और मैन्युफैक्चरर एट द टाइम ऑफ सप्लाई टैक्स चार्ज करता है। तो इसमें वाज़े तौर पर लिखा हुआ है कि टैक्स चार्ज एंड डिपॉजिटेड बाय द मैन्युफैक्चरर और इंपोर्टर एज द केस मे बी शैल बी फाइनल डिस्चार्ज ऑफ टैक्स इन द सप्लाई चेन। मतलब जो मुकम्मल सप्लाई चेन है उसमें ये टैक्स जो है वो सब्सिक्वेंटली ये एक्सेप्ट होंगे, और इसके लिए ज्यादा से कोई प्रोविजन क्या है उसकी जरूरत नहीं है। हम इसी जो इसकी कंडीशन है उसी में हम क्लेम कर सकते हैं कि आवर सप्लाई आर एक्सेप्ट अंडर दिस लॉ। ओके, नेक्स्ट एनी क्वार्टर फिगर्स एंड वाईपी इसकी हर प्रोडक्ट के ऊपर टैक्सेशन जो है वो तकरीबन लेता है। इसको मैंने जो है वो प्रोडक्ट वाइज यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। सबसे पहले क्वार्टर लीड 30 जून 2019 तक जो थी वो एक्सेम्प्ट थी। ये यहाँ पे जिक्र करने का मकसद ये है कि इसका हिस्टोरिकल मतलब क्या था, बैकग्राउंड क्या था, कि अगर डिपार्टमेंट टैक्स हमारे ऊपर कुछ चार्ज करने की कोशिश करता है, वसूल करने की कोशिश करता है, तो उससे हम किसके तहत जो उसका उसको डिफेंड कर सकते। ये 30 जून 2019 तक एग्जाम्प्ट थी, इसकी सीरियल नंबर 16 शेड्यूल ऑफ सेकंड टेबल में ये उसके अवेलेबल थी, और अंडर सेक्शन 13 इसकी एग्जाम्प्ट थी। क्वार्टर लेंथ की कंटिन्यूअली इसके बाद इनकम जुलाई 2019 से लेके 30 जून 2021 तक आफ्टर अमेंडमेंट इन फाइनेंस एक्ट 2019 जो एग्जेम्पशन थी वो विदड्रॉ कर ली गई, और इसके ऊपर अंडर सेक्शन 3 2AA टैक्स जो है वो 10% 10% के हिसाब से जो है वो टैक्स इम्पोज किया गया। उसको बकायदा तौर पर जिंट कॉटन थी उसको सिंगल टैक्स एक्ट के 8 शेड्यूल के टेबल 1 सीरियल नंबर 65 में जो है वो इंसर्ट कर दिया गया। इसके ऊपर 30 जून 2019 तक एक्सेप्शन थी, यकम जुलाई 2019 के बाद 30 जून 2021 तक ये 2 साल इसके ऊपर 10% टैक्स जो है वो ग्लोबल सप्लाई के ऊपर रहा है। देन आफ्टर दैट जी इसमें एक प्रोसीजर अमेंडमेंट आई थी। प्रोसीजर अमेंडमेंट क्या, वो एक ऐसा होता है SRO 1087/2019 का
इसमें बायर के सप्लायर के ऊपर दो, इसमें दो रिस्ट्रिक्शन जो है वो इम्पोज की गई थी। एक तो सप्लायर के ऊपर के जो जिंट कॉटन होगी वो अनरजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई नहीं होगी। जो जिंट कॉटन है वो रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया कि वो जिनर या कोई भी सप्लायर उसका जिनी के बाद अगर जिनर से कोई लेता है होलसेलर तो वो अनरजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई नहीं दे सकेगा, नंबर एक। नंबर दो, उसके ऊपर जितना भी टैक्स इन्वॉल्व होगा 10% 10% के हिसाब से, अब जो 17% है अभी भी ये ऐसा वो एक्टिव है, कॉल है, अब 17% और पहले जो 10% था ये बायर जो है वो इसके ऊपर टैक्स जो है विद हेल्ड करके वो खुद से जमा कराएगा विद द नेम ऑफ सप्लायर। सप्लायर का नाम जो चलान है उसके ऊपर किसी न किसी सूरत में आना चाहिए। अब ये 10% जो टैक्स था विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जुलाई 2021 ये इसकी जो रिड्यूस रेट था इसको विड्रॉ कर लिया गया और स्ट्रेट वे 17% जो है वो इसके ऊपर टैक्स जो है वो चार्ज होगा 1 जुलाई 2021 में। अब इस पे अगर क्वेश्चन अगर कोई किसी का आया कि क्या इसके ऊपर फर्दर टैक्स चार्ज होगा तो मैं ये कहूँगा कि नहीं, क्योंकि वो उसके ऊपर सप्लाई कर ही नहीं सकता किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन को, तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब उसकी बेसिक रिस्ट्रिक्शन जो है वो इम्पोज कर दी गई है तो वो फर्दर टैक्स बेशक को चार्ज कर भी दे तो वो वायलेशन होगी लॉ की। बेशक आप 3% टैक्स जमा करवा देंगे, आपका इनपुट टैक्स जो है वो डिपार्टमेंट दिस अलाउ करने का हक रखता है उस पोर्शन का जिस पोर्शन की आपने लॉ के अगेंस्ट वायलेशन की है। क्वार्टर लिंट के हवाले से अगर किसी का कोई क्वेश्चन है जो थ्योरेटिकल हो, प्रैक्टिकली अगर कुछ सीटस रिटर्न के हवाले से है तो वो ग्राइंडर वाली है बाद में देखेंगे। लिंट की सप्लाई के हवाले से किसी का क्वेश्चन तो नहीं है क्योंकि किसी दोस्त का। नेक्स्ट है जी कॉटन सीड। कॉटन सीड 14 जनवरी 2022 तक कॉटन सीड भी एग्जेम्प्ट रहा है। ये कॉटन सीड या ये ऑयल मिल है इसके बारे में मैं ये कहूँगा कि कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं कि गवर्नमेंट जो है वो टोटली फेल है, इसे टैक्स जो है वो आज तक कलेक्ट है कुछ कर ही पाई। इनका बहुत बड़ा ये ऑयल मिल्स का वो चला था एक मामला के मेरा ख्याल है 2015 में शायद कोई एक इनका प्रोसीजर आया था जो शायद को 2 साल पुराना या 3 साल पुराना पीरियड से जो है वो लागू था। 2-3 साल इनके मामला जो है वो लड़ाई करते चलते रहे और उसके बाद जो है वो हादसा जब पता चला गवर्नमेंट को कुछ भी नहीं मिला। तो अब तो खैर वैसे ही मेरा ख्याल है कि जब से ये कॉटन की चेन मतलब वो सीड चेन जो है बीटी आ गई है तो उसके बाद जो हम ऑयल मिल का कॉन्सेप्ट शायद पाकिस्तान में जो कॉटन सीड की जो जो प्रेशर करती थी वो रहा नहीं था बहुत ज़्यादा। तो बारह इसको देखें तो 14 जनवरी 2022 तक इसकी एग्जेम्प्शन थी अंडर सीरियल नंबर 81 ऑफ टेबल 1 ऑफ 6th शेड्यूल। करंटली अब 15 जनवरी 2022 के बाद इसके ऊपर टैक्स है भी कॉटन सीड, इसका PCT कोड होगा 3006। इसके ऊपर जो है वो ये टैक्स होगा, टैक्स कितना होगा 17%। अगर अनरजिस्टर्ड को हम सप्लाई करेंगे तो उसके ऊपर फर्दर टैक्स भी जो है वो हमें चार्ज करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। अच्छा, इसमें एक चीज़, अब 1 जुलाई 2022 के बाद जो एम्बिग्युटी एक जो है वो है कि इसके ऊपर टैक्स शायद नहीं है। एक अमेंडमेंट आई है सीरियल नंबर 171 ऑफ टेबल 1 ऑफ 6th शेड्यूल सेल ऑफ सीड और सोई, उसमें PCT कोड नहीं है, रेस्पेक्टिव हेडिंग का हवाला दिया हुआ है। तो ये सीड सेल ऑफ सीड फॉर सोइंग इसमें ये फॉल करता है, इसमें एक्सेप्शन है। लेकिन मेरी राय ये है कि अगर कॉटन सीड कॉटन जिनर जो है वो अगर तो फॉर सोइंग पर्पस सेल कर रहा है तो वो एग्जेम्प्ट होगा अंडर दिस क्लॉज, अदरवाइज उसके ऊपर टैक्स चार्ज होगा। अगर कॉटन जिनर सप्लाई करते वक्त इस क्लॉज का सहारा लेते हुए एग्जेम्पशन क्लेम करेगा देन उसको ये प्रूफ भी करना पड़ेगा कि जो मेरा बायर है वो ग्रोर है, ये चीज वाजे तौर पर। अदरवाइज आपके ऊपर जो है वो जिनर के ऊपर टैक्स जो है वो 17% + 3% और उसके ऊपर पेनल्टी और डिफॉल्ट सरचार्ज ये इम्पोज होगी। इसको बहुत एहतियात की जरूरत है, बहुत ज्यादा एहतियात की। जो मेरा बायर है, मैं अगेन बताता हूँ कि जो मेरा बायर है जो कॉटन जिनर का बायर है उसके लिए लाजमी है कि वो ये साबित करे अगर वो इसके तहत एग्जेम्पशन क्लेम करता है कि ये मेरा बायर जो था ये ग्रोवर था ये फार्मर था।
उसे वो स्पेसिफिक एक इनकम टैक्स की शायद एक सर्टिफिकेट है वो एहतियातन करवा ले और उसे जो है वो हर महीने के नाम पे खाना काश्त उसका नाम होना चाहिए कि मेरे नाम इतनी काश्त है वो मुस्तकबिल के लिए रखना पड़ेगा अदरवाइज के ऊपर स्टेट भी जो है वो लॉ की इंटेंट या इंटेंट ऑफ रजिस्ट्रेशन है उसके ऊपर सेल्स टैक्स है 17% क्योंकि ये पार्ट ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिनसे लेके ये जो ऑयल मिल्स हैं उनके पास चला जाता है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी का रोल प्ले नहीं होता तो ज़्यादा उसके ऊपर टैक्स है कॉटन सीड के हवाले से अगर कुछ क्वेश्चन है तो किसी दोस्त का क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि जो कॉटन सीड के हवाले से क्या जीवन कॉटन सीड ग्रोवर को बेच सकता है बिल्कुल बेच सकता है कहीं पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कुछ कंप्लाइंस है सीड डिपार्टमेंट्स वगैरह इन्वॉल्व हो जाते हैं मेरे ख्याल में तो मेरा अपनी राय के मुताबिक सीड और ग्रोवर यानी कमर्शियल पर्पज के लिए सेल नहीं कर सकता सेल्फ ग्रोइंग के लिए यूज कर सकता है क्योंकि कमर्शियल के लिए उसे सीड डिपार्टमेंट भी कंप्लाइंस है देखिए हम यहाँ पे बात हो रही है सेल्स टैक्स एक्ट 1990 अगर कोई अदर रिस्ट्रिक्शन अदर डिपार्टमेंट की रिस्ट्रिक्शन है तो वो उसको जो है वो फॉलो करना पड़ेगा कल को डिपार्टमेंट ये क्वेश्चन रेज तो कर सकता है कि क्या आप सीड सेल कर सकते हैं नहीं नेवर कोई भी नहीं मतलब कि मैं ये कहता हूँ कि आपने अगर इसके तहत वो क्लेम की है अपना क्या कहते हैं एग्जेम्पशन क्लेम की है और आप उसको डॉक्यूमेंट दे देते हैं डॉक्यूमेंट की एविडेंस उसकी भर दे देते हैं कास्ट वाली या उसके उससे स्पेसिफिक एक वो करवा के रख देते हैं सर्टिफिकेट तो वो आपके लिए सफिशेंट है इसका लिखा जाना नहायत जरूरी है उसकी मैं एग्जाम्पल देता हूँ हमारा सेक्शन है 2 उसकी क्लास 14 सब क्लास डी सिविल टैक्स एक्ट का सेक्शन 2 क्लास 14 और उसकी सब क्लास है डी वो डील करती है सेक्शन 214 है इनपुट टैक्स का जो डी क्लास है वो है प्रोविंशियल सर्विसेज के ऊपर जो आप टैक्स इम्पोर्ट देते हैं वहाँ पे ये बकाया तौर पर लिखा हुआ है कि अगर प्रोविंशियल सर्विसेज के तहत कोई बार्ड उस पर लगाया हुआ है चेक लगाया हुआ है कि इसका इनपुट टैक्स आप क्लेम नहीं कर सकते देन आप उसका इनपुट टैक्स एफपीआर भी क्लेम नहीं कर सकते इसकी अगर कोई ऐसी कोई कंडीशन होती तो वो बकायदा तौर पर ये चीज़ें मैंशन होती आप उनका सेल टैक्स एक्ट उठा के देखें जो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ अदर स्टैट्यूट है वो लिखी हुई है जगह जगह पर आप डायरेक्ट एक्ट का भी हवाला दिया हुआ है कस्टम का भी हवाला दिया हुआ है इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का भी हवाला दिया हुआ है जहाँ पे कोई और काफ़ी सारे दिए हुए और भी जो जहाँ जहाँ पे अदर जो स्टैट्यूट जो वार्ड है वहाँ पे लगाई हुई है तो उसका हवाला भी दिया हुआ है ऐसा है कि जो ना स्वयं सीड है ये डायरेक्ट फार्मर को कभी नहीं भेजा जाता दरमियान में अप्रूव कंपनी है सीड कंपनी जिनकी कंडीशन है कि वो प्राइवेट लिमिटेड होगी वो सीड एक्ट के तहत रजिस्टर्ड होगी उनको कैटल लाइसेंस इशू किया जाता है अगर वो कंपनियां जीनिंग से सीड परचेज करके आगे ग्रो को देते हैं उनको भी एग्जेम्प्ट होगा नहीं होगा वो पार्ट ऑफ इकोनॉमिक है उनको लाइसेंस मिलता है इसी कंडीशन पे है कि आप ये सीड लेंगे कमर्शियली इसमें ऑयल नहीं निकाल सकते आपने सोइंग पर्पस के लिए ही फार्मर को देना पर्पस है ना सोइंग हां जी तो दैट्स व्हाई मेरे ख्याल में असल में फार्मर अगर सीड कंपनियां परचेस करेंगी फॉर सोइंग पर्पस वो भी एग्जेम्प्ट होगा मैं किसी खास हद तक आपकी राय से मुतफिक हूं लेकिन ये खतरनाक है मेरे देखने में कि इसको अगर हम इसकी तरफ जाएंगे पास करने पर हाँ बताओ स्पेसिफिक अगर वो सीड कंपनी ही है रजिस्टर्ड ही सीड कंपनी है रजिस्टर्ड ही सीड कंपनी है तो वो पास करने पर तो ही लाभ आला तौर पर लेकिन तो वो उसके ऊपर भी जो है वो एग्जम्पशन इसको किया मेरा क्वेश्चन भी यही था लेकिन उसकी लैंग्वेज थोड़ी सी डिफरेंट होती है ये जो कह रहे हैं वो भी है मेरा यहाँ सिर्फ वो है उनकी पेयर कैपिटल की डिसीजन भी है कि इतना पेयर कैपिटल होगा लिसेंस लेना पड़ता है वो सर ठीक है यानी कह रहे हैं कि इस पे एग्जम्पशन है हमारी बात हुई है वो कभी इस पे ना ले अपने हर कॉटन इंजीनियर को यही कह रहे हैं कि इस पे आप ये जो बापों के टैक्स मैंने ये अपने क्लाइंट को या पारी तराशे उसके ऊपर टैक्स की एग्जम्पशन या टेलीफोन की खपत टीवी की खपत उसके ऊपर टैक्स की एग्जम्पशन ये
ये मेरा ख्याल है कि हमें जो ये डिस्कस नहीं करनी चाहिए, बात हो गई है तो बात सब की हो रही है। कॉटन सीड ऑयल, कॉटन सीड ऑयल के ऊपर जो टेक्स्ट था वो एग्जाम था भी यकम जुलाई 2019 तक, सीरियल नंबर 25 टेबल 2 ऑफ सिक्स शेड्यूल, छठा शेड्यूल के टेबल 2 की सीरियल नंबर 25 के तहत जो है उसकी एग्जेम्प्शन दी। करंटली अब यकम जुलाई 2021 के बाद ये एग्जेम्प्शन रही है कि यकम जुलाई 2019 से लेकर 30 जून 2021 तक 2 साल ये एग्जेम्प्शन रही है। अब यकम जुलाई 2021 के बाद इसके ऊपर स्टेट में 17% टैक्स है, इन केस ऑफ सप्लाई टू अनकंस्ट्रक्टेड पर्सन इसके ऊपर भी फर्दर टैक्स जो है वो चार्ज होगा। कॉटन सीड ऑयल के हवाले से कुछ क्वेश्चन, कॉटन सीड ऑयल की एक सर एक बात, वो कॉटन सीड ऑयल वाला उसका इनपुट तो क्लियर करेगा फिर कॉटन सीड का? हां जी, कॉटन सीड का भी करेगा, बिजली के बिल का भी करेगा। ऑयल बस ठीक है, वो अगर खत्म हो जाएगा अगर वो कॉटन सीड ऑयल के ये 30 जून 2020 तक इसके ऊपर जो है वो रिड्यूस रेट रहा है एट द रेट ऑफ 5% अंडर सीरियल नंबर 2 ऑफ टेबल 1 ऑफ ए एक्सेल। बाद में इसमें यकम जुलाई 2020 के बाद कॉटन सीड ऑयल के को एग्जेम्प्ट कर दिया गया है अंडर सीरियल नंबर 155 ऑफ टेबल 1 ऑफ सी शेड्यूल। After that, with effect from 15 January 2022, अब again वही फिनांस सप्लीमेंट्री एक्ट 2022 उसमें एक्सेप्शन जो थी इसकी भी विड्रॉ कर ली गई। वहाँ पे ये जो फिनांस सप्लीमेंट्री एक्ट है इसमें लॉट्स ऑफ गुड्स जो थी जो कि जिनके ऊपर एक्सेप्शन या जीरो रेटिंग या रिड्यूस रेट थे वो उसको विड्रॉ किया गया था, उनमें एक प्रोडक्ट ये कॉटन सीड ऑयल के भी थी। इसके ऊपर भी विद इफेक्ट फ्रॉम 15 जनवरी 2022 ये 17% टैक्स जो है उसके ऊपर चार्ज इम्पोज किया गया था और इसके साथ ही फर्दर टैक्स भी इसके ऊपर लगेगा। हाँ अलबत्ता अगर ऑयल में कॉटन सीड ऑयल की डायरेक्ट जो है वो एंड कंज्यूमर को बेचेगी तो उसके ऊपर फर्दर टैक्स जो है वो इम्पोज नहीं होगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस में ये ऑयल की जो है वो ये डायरेक्ट भी बेचा जाता है। करंटली ये यकम जुलाई 2022 के बाद क्या हुआ जी, ये अभी इसको एग्जेम्प्ट कर दिया गया। अब ये एग्जेम्प्ट है, ये मेंशन है सीरियल नंबर 169 ऑफ टेबल 1 ऑफ 6 शेड्यूल, ये इसमें ये अंडर सेक्शन 30 इसकी एग्जेम्प्शन चल रही है, करंट ईयर में इसकी एग्जेम्प्शन है। ऑयल के के हवाले से अगर कोई क्वेश्चन, नेक्स्ट इसी सेक्टर की एक प्रोडक्ट है जो माइनस की कॉटन सीड ऑयल ड्रग, इसके ऊपर हमेशा से टैक्स रहा है और आज भी इसके ऊपर टैक्स है। अगर ये हम अनलिस्टेड पर्सन को बेचेंगे तो इसके ऊपर फर्दर टैक्स होगा। आखिर में ये एक चार्ट जो है वो हमारे के लिए दिया गया है कि क्वार्टर लेंथ है, इसका एचएस कोड होगा 5201। अच्छा एचएस कोड का क्या किरदार है, मैं ये थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि हमारी जो एग्जम्पशन जो हम क्लेम करते हैं कि सेल टैक्स का ये रेट है ये एग्जम्प्ट है या रिड्यूस रेट है, उसमें हमें एचएस कोड जो है वो प्रॉपरली सेट करना चाहिए ताकि जो है वो हमारी जब देखें हम एचएस कोड देने के बाद जब हम वहाँ पे वैल्यूज देते हैं एग्जम्पशन क्लेम करते हैं तो उसके बाद 17% से नीचे इवन के 16% भी है या जीरो रेट है या एग्जम्प्ट है तो हमें उसका प्रेफरेंस जो है वो लॉ से देना पड़ता है, जो कि सबसे एंड में एसआर हो या शेड्यूल और प्लस उसका सीरियल नंबर है वो जब तक हम एच एस कोड प्रॉपरली नहीं देंगे तो हमारे पास उसकी उस एच एस कोड से रेलिवेंट जो है वो एस आर ओ या शेड्यूल और सीरियल नंबर नहीं आएगा। ये क्वार्टर लिंट है कि इसका एच एस कोड 5201 सेल टैक्स 17% है, एस आर ओ 10/82019 के तहत जो है वो बायर इसका टैक्स जो है वो 17% पे हेल्ड करेगा।
जिधर जो है वो टैक्स इसका पे नहीं करेगा। कॉटन सीड है 1207 इसका एडजस्ट बोर्ड होगा 17% टैक्स है। कॉटन सीड ऑयल 1512B इसका एडजस्ट बोर्ड होगा 17% टैक्स है। कॉटन सीड ऑयल के 2306A इसका जो है वो एडजस्ट बोर्ड होगा ये एग्जेम्प्ट है ये अंडर सेक्शन 30 ये सीरियल नंबर 169 ऑफ टेबल 1 ऑफ 6 शेड्यूल ये एडजस्ट करता है। कॉटन सीड ऑयल डर 1512B 17% इसके ऊपर टैक्स है और बस ये जहां जहां पे 17% टैक्स है अगर ये अनरजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई होगी तो फर्दर टैक्स भी चार्ज होगा। मास बाय वाटर लिंक कि वो बार्ड है उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन है कि वो बायर अनरजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई नहीं दे सकता। ये मैं शेयर कर देता हूँ। अब इसमें अगेन के अगर कोई जो यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया उस पर अगर कोई क्वेश्चन है या कोई तहफात है रिजर्वेशन है समझ नहीं आई तो मैं अगेन आ सकता जीरो रेट या एग्जाम में फर्दर टैक्स आता है एकदम अनरजिस्टर्ड पे जीरो रेट प्रोडक्ट है ये एग्जाम है नहीं जहां पे लेकिन जीरो रेट होगी भी अंडर सेक्शन 4 मेरी ये राय है गो के अंडर सेक्शन 4 का को इंसर्ट कर दिया गया है उसमें सेक्शन 31A में लेकिन मेरी आज भी ये राय है कि उसके ऊपर जो है वो टैक्स चार्ज फर्दर टैक्स अंडर सेक्शन 31A नहीं होगा एग्जाम पे जीरो हां जी एग्जेम्प्शन की तो कहानी कुछ और है जीरो के सर वो हाई कोर्ट के काफी सारे ऑर्डर्स हैं इसमें कि जहां पे टैक्स है ही नहीं फर्दर टैक्स जो है वो क्या जिस स्टेट के ऊपर आपको कहीं से कहीं भी अगले स्टेट से टैक्स ही नहीं आना जो फर्दर टैक्स की इंपोजिशन है वो ये है कि जनाब के नहीं इसके ऊपर इकोनॉमिक एक्टिविटी रहती है अगले बंदों ने जो बायर है एट द टाइम ऑफ सप्लाई टैक्स चार्ज करके पे करना है जब नेक्स्ट उसके सब्सिक्वेंट जो जितनी भी सप्लाई होगी वो रहनी जीरो रेट है उसके ऊपर टैक्स किसी भी स्टेट के ऊपर इम्पोज होना ही नहीं है उसके ऊपर आप टैक्स जो है वो आप ठीक होगी लेकिन फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट्स नॉट फॉर टू अपोज यू कि हमने देखना है कि एक है एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट का मतलब ये है कि उस पे सेल्स टैक्स कानून बिल्कुल कोई एक क्लास कोई एक रेफरेंस लागू ही नहीं है जबकि जीरो रेट पे ये है कि सेल्स टैक्स पूरे शब्दोबद्ध के साथ अप्लाई है लेकिन टैक्स क्या है 0% उस पे मेरी एसेट आउटकम उसका नहीं है टैक्स का। उसी तरह जब फर्दर टैक्स की बात आएगी तो वो फर्दर टैक्स में ला चूंकि मौजूद है ला प्रोवाइड करता है कि फर्दर टैक्सेस पे चार्ज होना है चाहे उधर से वो है या नहीं है। अब वो जो 3% है जो फर्दर टैक्स है वो उस पे डिपेंडेंट नहीं है कि 17% या कोई टैक्स की होगी तो फिर यानी कंडीशनल नहीं है वो इंडिपेंडेंट है फर्दर टैक्स और वो इंडिपेंडेंट है फर्दर यानी नॉर्मल टैक्स। मेरा ख्याल है कि यहाँ पे कोई यानी सर ख्याल नहीं अगर लॉ को हम पढ़े सेक्शन 31A भी है तो वहाँ पे कैटेगरी के लिए मेंशन है कि सप्लाई अंडर सेक्शन 4 जो होगी उसके ऊपर फर्दर टैक्स चार्ज होगा। अब उसके बाद राय है वो मुख्तलिफ हो सकती है हर किसी की मेरी भी ये मेरी राय है कि उसके ऊपर फर्दर टैक्स चार्ज नहीं होगा और मेरी राय इन द लाइट ऑफ ऑनरेबल लिहाजा आपने वो उस साइकिल को ब्रेक कर दिया इकोनॉमिक एक्टिविटी को इकोनॉमिक साइकिल को आप ब्रेक कर रहे हैं तो लिहाजा आप जो है ना वो इन लिए ऑफ 17% इन एडिशन ऑफ 17% आप फर्दर टैक्स जो है वो 3% हमें दिए। रही बात जो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ अदर लॉ 018 जहाँ पे होगी तमाम तर सेक्शन जो है उसके ऊपर लागू होंगे इवन के सेक्शन 73 भी लागू होगा 73 की कंप्लायंस हम नहीं करेंगे तो उसके ऊपर टैक्स जो है वो एट द रेट ऑफ 17% चार्ज हो जाएगा।
Any question? अब हम प्रैक्टिकल करके जो हमने कहा जी उसको साबित करने की कोशिश करता हूँ जी मैं कि जो यहाँ पे कहा है तो उसके लिए हम कोई एक रिटर्न ओपन करते हैं। मैं एक रिटर्न ओपन कर लेता हूँ जी, उसमें एंट्री मैं कर दूंगा सेल की, फार्मास्यूटिकल की भी होगी, उसी में लिट की भी कर देते हैं, उसी की सीड में सीड की हम कर देते हैं। मेरा ख्याल है कि यहाँ पे 17% है उसकी एंट्री करने की जरूरत नहीं है, वो गुड्स एट स्टैंडर्ड रेट होगी। डिक्लेरेशन में जाएंगे जी लॉगिन करने के बाद सेल टेस्ट रिटर्न। मेरा ख्याल है कि हर किसी को दोस्तों पता तो है कि ये कहां पे है। सेल टेस्ट रिटर्न हमने ओपन की, पीरियड हमने सेलेक्ट किया, अब सितंबर 2022 कर लेते हैं। सॉरी, इससे पहले कि हम इसकी रिटर्न को ओपन करें हमने इनवॉइस मैनेजमेंट में जाके इसकी सेल करनी है। हम सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे देन जो है वो ये उधर आएगा। इससे पहले कि मैं इसकी फीडिंग करूँ मैं थोड़ी सी ना कुछ बातें मतलब कि सेल टैक्स रिटर्न के हवाले से शेयर करना चाहता हूँ। अगर आपका कोई इनवैलिडेंट इनपुट टैक्स है जो कि आप समझते हैं कि वैलिडेंट नहीं है, उसको तीन तरीकों से आप जो है खत्म कर सकते हो। सेल टैक्स रिटर्न में आपका वो रिपोर्ट हो या ना हो, ये एक रहता आपका वो है कि आप चाहते हैं कि आपकी सेल टेस्ट की रिटर्न में वो रिपोर्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, एक क्वेश्चन ये। दूसरे नंबर पे आप कहते हैं कि रिपोर्ट होना चाहिए, वो किस रूप में होना चाहिए कि हम उसको एक्सेप्ट करते ही हमने उसको रिजेक्ट करना है कि उसका हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी या हमारे बिजनेस के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, एक ऑप्शन ये होगी। दूसरी ऑप्शन आप कहते हैं कि हमारा ताल्लुक उसका हमारे बिजनेस के साथ जरूर है लेकिन हम उसको क्लेम नहीं कर सकते, ये भी मैं आपको यहाँ पे इन तीनों स्टेजेस में बता दूंगा। सबसे पहले तो ये है कि इसमें कोई इनवॉइस नहीं है। जब मैंने इनवॉइस मैनेजमेंट को खोला तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ उसकी आनी चाहिए थी, परचेज इनवॉइसेस जो इसकी जो परचेज इनवॉइसेस थी, ये मैंने एक वो टैक्स पेयर अपना सेलेक्ट किया है जिसमें कोई बिजनेस नहीं है ताकि मैं यहाँ पे आपको टैक्स दे सकूँ। यहाँ पे वो इनवॉइसेस आ रही होती है काफी सारी, किसी भी एक इनवॉइस को आप सेलेक्ट करते हैं, आप कहते हैं कि मैंने तो इसे परचेज ही नहीं किया, एक टैक्स पेयर है उसने सप्लाई आपको डाल दी है, मेरा ये कहना है कि मैंने तो इसे परचेज ही नहीं की, उसने फर्दर टैक्स से बचने के लिए मेरा नंबर जो है वो यूज किया तो मुझे सप्लाई फ्री कर दी। मैं उस सप्लाई को उस इनवॉइस को यहाँ पे वो करूंगा सेलेक्ट करूंगा, सेलेक्ट करने के बाद ये एक रिजेक्ट की टैग है यहाँ पे, ये वाली क्लियर हो रहा है जी। इसको मैं रिजेक्ट कर दूंगा इस इनवॉइस को कि इसका मेरे साथ अलग ही नहीं है, मैंने परचेज ही नहीं की। अब सप्लाई की इनवॉइस यहाँ पे फिल करने की कोशिश करते हैं जी, एड इनवॉइस यहाँ पे किसी भी आप फाइल का नंबर देंगे एनटीएन नंबर या सीटेक्स नंबर, नेक्स्ट जाएंगे उसका बायर का नाम भी आ गया और उसका स्टेटस भी आ गया कि वो रजिस्टर्ड है। इनवॉइस टाइप यहां से हम सेट करेंगे सेल इनवॉइस, इनवॉइस नंबर हम देंगे, फिर इनवॉइस डेट हम सितंबर की कोई भी। अच्छा, इसमें सप्लाई में जाहिर सी बात है सारे दोस्त क्लियर हो गए ऑलरेडी कि सप्लाई आप उसी महीने की फिल कर सकते हैं जो पीरियड आपने सेलेक्ट किया है, उसके अलावा उस महीने में आप एडवांस सप्लाई नहीं दे सकते, आप पिछली किसी महीने की सप्लाई जो है वो इनवॉइस इस महीने में आप ये नहीं कर सकते। सप्लायर का प्रोविंस, बायर का प्रोविंस हम ये सेलेक्ट करेंगे, कोई भी हो सकता है बायर का सप्लायर का, भी कि हम पंजाब में बैठे हैं तो पंजाब दीजिए, अगर हमारा उसी अंदर सेल टाइप
अब यहाँ पे इसको जो है वो बड़े एहतियात से फील करने की जरूरत है कि गुड्स एट स्टैंडर्ड रेट है, गुड्स एट रिड्यूस रेट है, गुड्स जीरो रेट है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है, जो बेनिफिट हमारी बनती है वो मैं यहाँ पे करता हूँ जी कि गुड्स एट रिड्यूस रेट मैं फार्मास्यूटिकल की सप्लाई जो है वो फील करना चाहता हूँ पहले जो कि पहले किया था गुड्स एट रिड्यूस रेट इसका एच एस कोड यहाँ से हम 3006 फार्मास्यूटिकल गुड्स यही हम इसका एच एस कोड देंगे बल्कि सॉरी टू से कि ये एग्जेम्प्ट है मेरी मैं डिस्ट्रीब्यूटर हूँ मैं मैन्युफैक्चरर या इंपोर्टर नहीं हूँ हमारे यहाँ पे केस पे मैन्युफैक्चरर या इंपोर्टर का नहीं है वो जाहिर सी बात है यहाँ पे आ जाएगा मेरी एग्जाम सप्लाई है मैं एक डिस्ट्रीब्यूटर हूँ मैं होलसेलर हूँ मैं रिटेलर हूँ एग्जाम गुड्स एच एस कोड 3006 फार्मास्यूटिकल गुड्स का रेट उसका ऑटोमेटिकली एग्जाम आ गया यूनिट ऑफ मेजरमेंट मेरा जो भी है इसमें वो मतलब मैं दूंगा डजन है पाउंड है गैलन है उसका नंबर प्राइसिंग के यूनिट हम एक वो स्टीरियोटाइप दे देते हैं जी क्वांटिटी हम देंगे उसकी उसके बाद वैल्यू में दे देता हूँ जी यहाँ पे वैल्यू देने के बाद जैसे ही मैं यहाँ से बाहर आया हूँ तो मुझे यहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट करनी पड़ेगी SRO 237/2020 ही एग्जेम्पशन की जो है वो यहाँ पे मिस्टेक आ गई है अगर मैं वहाँ पे पीछे रिड्यूस रेट देता तो वहाँ पे ये रिड्यूस रेट में छठा शेड्यूल हर कितना आता वहाँ पे सिर्फ एट शेड्यूल आता या रेलिवेंट SRO आता इसमें जो एग्जेम्पशन है वो इस शेड्यूल और इस SRO के तहत जो है वो अवेलेबल है मैं जाऊँगा मेरा रेलिवेंट पोर्शन है एट शेड्यूल टेबल वन यहाँ पे वो सेलेक्ट किया और उसके बाद एट शेड्यूल के तहत जहाँ जहाँ पे भी एक्सेप्शन होगी सिर्फ वो वाली सीरियल आएगी यहाँ पे मेरे पास ये सीरियल नंबर 81 जो है वो आ रही है यहाँ पे मैं उसको सेलेक्ट करूंगा और इसको कर देता हूँ सेव अच्छा ये जो है वो हमारी ये सप्लाई जो है वो फीड हो गई इट्स ओके नहीं अगर कोई किसी को यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है तो बताएं फार्मास्यूटिकल के हवाले से सर अगर मैन्युफैक्चरर किया वो ये कौन सा डॉक्यूमेंट मैंने बता दिया आप एक्सेप्शन क्लेम करेंगे अंदर सीरियल नंबर 81 आप एट चेक कीजिए रिटेलर में एंड कंज्यूमर यस अच्छा अब क्लियर है नहीं अब कॉटन जिनर की एक एंट्री कर लेते हैं कॉटन जिनर का रिफंड जो है अब कॉटन जिनर का टैक्स पे तो नहीं बनेगा उसकी विथहोल्डिंग हो रही है अगेन जाएंगे जी रजिस्ट्रेशन नंबर वही मैंने दिया था जो पहले है मेरे पास सेल इनवाइस है जी इनवाइस नंबर चेंज कर देते हैं डेट वही रहती है एग्जाम गुड्स है जी कॉटन जिनर के लिए जो है वो एक स्पेसिफिक यहाँ पे वो दी गई है एक एंट्री एक कॉटन जिनर जितने भी हैं अपनी सेल यहाँ पे देंगे इसको सेलेक्ट करते हो जी एक मिनट सर जब आप आयरस इस्तेमाल करेंगे तो ये प्रॉब्लम आपको बाहर आएंगे और आप उम्मीद है कि इससे ये बात हो उसका भी हाल यही है जो मैंने किया है बात करते हैं उसको दोबारा खोल देंगे अच्छा एक एंट्री का मुझे हुक्म हुआ जी कि ये एंट्री रिड्यूस रेट की भी कर दें ऐड सर ऐड रेट में हो जाए ऐड शुक्रिया मेहरबानी एक एंट्री कह रहे हैं कि रिड्यूस रेट की भी कर रहे हैं सेल इनवॉइस इनवॉइस नंबर 1-4 हम डेट देंगे सितंबर की डेलीवेट जो है वो हम
सूबे की ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे गुड्स एट रिड्यूस रेट हम चेक कर लेते हैं कि फार्मा की तो ज्यादा नहीं है ना, हम गुड्स एट रिड्यूस रेट अगेन हम फार्मास्यूटिकल गुड्स रेट हम यहाँ पे 1% देंगे यूनिट ऑफ मेजरमेंट रेलिवेंट सेट करेंगे क्वांटिटी हम दे देंगे पॉलिसी जो जितनी भी क्वांटिटी है पर एडवाइस है हमने 10,000 रुपए टैक्स सेट किया तो ये 100 रुपए उस पे ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होके आ गया डेरिवेट आप देखें 1% में सिर्फ 8 शेड्यूल आ रहा है आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पे 1% टैक्स है सेल टैक्स एक्ट में सिर्फ 8 शेड्यूल में अवेलेबल है कहीं पे भी कोई भी 1% टैक्स नहीं किया गया अब सीरियल नंबर 81, 82, 70 और ये दी गई है आपकी जो भी बनती है मैं 81 यहाँ पे सेट कर देता हूँ ये एंट्री अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हो गई है आधा पंजाब तो मैं जानता हूँ जो परेशान है सर ये मैं आपकी परेशानी काल जो है वो यकीन कर इतना दो लगा रहा है इसको गिरा अच्छा वो सिर्फ यही है सब लोग तो दो किया किसी को अगर तो लोग लगा ये सुन सुन ये बड़ी बड़ी बात है मैंने पश्चिम में पास ये काल बैठा ना मैं सारा दिन इस्लामाबाद घूम करता रहा हूं मेरी एंट्री नहीं आ रही है कुछ भी हिस्ट्री मैंने वो सेल टैक्स की रिटर्न भेजी ये 52S वो जो था 58S के ग्राफ के पे देखें ये वाली एंट्री जो है वो इस तरीके से होती रही है वो पूरी मुझे ईमेल्स आई भी गई भी देन जाके ये एंट्री जो है वो मैंने कहा मेरी वर्कशॉप है मैं टाइम क्या क्या कैसे जो है वो करते हैं तो ये फिर जाके आपका नोटिफिकेशन भी भेजा तो फिर जाके चलो ये मामला क्लियर हो गया ये काफी हो गया कॉटन कॉटन जिनर सेट किया अब इसका 5201 17% आ गया यूनिट जो है वो हम सपोज केजी 40 केजी जो मर्जी दे देते हैं एक लाख वैल्यू 17,000 रुपए टैक्स इसका एक कॉलम ये नहीं एसटी विद हेल्ड एट सोर्स हम यहाँ पे वही 17,000 जो है वो यहाँ पे दे रहे हैं एंट्री हम सेव कर दी हमने ये नीचे आ रही है हमारी एंट्री सारी अब एक एंट्री हमने करनी है नहीं कॉटन सीड ऑयल केक वो एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट है एयर इनवाइस नंबर 136 डेट है ये आपकी 28 पंजाब में आपने सप्लाई की अब ये है एग्जाम्पल यूज अब देखें ये ऑयल केक हर उसका कॉटन सीड का रहता है सन फ्लावर का रहता है रैप सीड का रहता है अदर ऑयल केक रहता है तो हम रेनिवेंट अपना 2306 ए देंगे एक्सेप्टेबली यूनिट ऑफ रेडिएंट हम मैट्रिक टन में दे देते हैं क्वांटिटी हमने दे दी हमने वैल्यू जो है वो फील की
अब उसके बाद है वो ये डॉक्यूमेंट सिक्स शेड्यूल टेबल वन और सीरियल नंबर 169 इनवाइस सेव सक्सेसफुल। अब जो तीन प्रोडक्ट के ऊपर टैक्स है कॉटन सीड या कॉटन सीड वाइट उनका मेरा ख्याल है उनकी एंट्री करने की जरूरत नहीं है, तो स्टैंडर्ड एंट्री है ये एंट्री हमारी सेल की हो गई। यहां से क्लोज करके हम जाएंगे सेक्शन के टर्म में। कनेक्टर सी में लोड करेंगे हम सर्च कनेक्टर सी में ये इनवॉइसेस आ गए हैं। हम कनेक्टर सी को सबमिट करेंगे, सबमिट करते ही हम डाटा में जाएंगे। डेटा में सेल टैक्स डेबिट कैलकुलेट करेंगे। हमारा यहाँ पे पेबल आएगा जी आई थिंक 100 रुपए। 100 रुपए वो किस कौन से प्रोडक्ट के ऊपर था? रिड्यूस रेट फार्मास्यूटिकल। रिड्यूस रेट फार्मास्यूटिकल के ऊपर 1%। बाकी जो क्वार्टर डीलर के ऊपर हमने टैक्स चार्ज किया था वो हमने सेल टैक्स विद हेल्प में डाल दिया था, टैक्स है उसके ऊपर चार्ज नहीं होगा। बाकी प्रोसीजर सेम है। अब एक बात और मैंने इस पे कुछ क्वेश्चन अगर किसी का है तो इस पर ठीक है सर। आखिर में जो दोस्त आए हैं वो अक्सर जो स्टॉक रखना कैसे है इसका वो भी कैसे मेंटेन करना वो मैं बताता हूँ। यहाँ तक अगर कोई क्वेश्चन है तो बताएं। अब इसमें दो चार चीजें मैं रेलिवेंट आपको बता देता हूँ क्योंकि एक मैंने आपको शुरू में बताया था कि एक इनवाइस आपके रेलिवेंट है ही नहीं, हमने वो इनवाइस मैनेजमेंट भी जाकर चेक कर देनी है। दूसरे नंबर पे मेरे पास परचेज, मैं परचेज में जाता हूँ लोड इनवाइसेस, इनवाइस नहीं आ रही यहाँ पे कोई भी। आपने जो चेक मार्क करना है वो फिक्स एसेट्स ये जिसके ऊपर मेरा कर्सर है इस वक्त ना मैंने सिलेक्ट किया हुई है फिक्स्ड एसेट्स या कैपिटल गुड्स। आप यहाँ पे भी चेक लगा सकते हैं इनएडमिसिबल, इसपे भी चेक लगा सकते हैं और यहाँ पे भी चेक लगा सकते हैं। फिर आप चेक लगाने के बाद आप डिलीट करेंगे या जो भी करेंगे इन तीनों पे आप इनएडमिसिबल एंड इनएडमिसिबल के ऊपर भी आप चेक लगा सकते हैं कि आपकी रेलिवेंट परचेजेस तो हैं, परचेजेस आपकी हैं लेकिन आपके बिजनेस से रेलिवेंट नहीं है। फॉर एग्जाम्पल उनका इनपुट टैक्स आप क्लेम नहीं कर सकते, गाड़ी खरीदी है नहीं वो होंडा सुजुकी या टोयोटा ने आपको सप्लाई डाल दी आपकी शनाख्ती कार्ड के ऊपर यहाँ पे वो आ रही है। अब वो आपका बिजनेस में उसका कोई तलब नहीं है, इनपुट टैक्स आपका डिसअलाउ करना है आप उसका यहाँ पे टैक्स इधर ही चेक लगा के आप इन एडमिसिबल कर देंगे, सिलेक्ट भी कर लेंगे और इधर से आप इन एडमिसिबल भी कर देंगे। दूसरा ये दूसरा तरीका था। तीसरा इसमें आखिरी ऑप्शन जैसा कि ये 1% था मैन्युफैक्चरर से या इंपोर्टर से, मैन्युफैक्चरर हमसे चार्ज करेगा वो आ रहा होगा या हमारी परचेजेस हैं। मैं एक पाइप भी चला रहा हूँ जी, कॉटन सीड मेरा एग्जेम्प्ट है पर वो सेल करूँगा मैं। कॉटन सीड मैंने कितना सेल किया, ऑयल डर्ट कितनी सेल की, ऑयल केक कितना किया, ऑयल कितना किया, जो पोर्शन मेरा एग्जेम्प्ट सप्लाई का है उसको मैंने प्रोपोर्शनेट करके उसका टैक्स जो है वो इनएडमिसिबल करना है। कहाँ करना है? सेल टैक्स क्रेडिट में कॉलम है 7 ये सिलेक्ट मैंने किया है नॉन क्रेडिटेबल इनपुट टैक्स रिलेटिंग टू एग्जाम नॉन टैक्स सप्लाई फॉर गुड्स और सर्विसेज
वो यहाँ पे हमें फील कर दूंगा। फील करने के बाद कैलकुलेशन करते हुए इनपुट टैक्स मेरा जो ये आखिरी स्टेज थी कि आप एक टैक्स से दस्तावेजार होना चाह रही हैं, तो उसके बाद फिर ये टैक्स जो है वो हमारा एडजस्टेबल टैक्स में शामिल हो जाएगा। आप आते हैं कि एक क्वेश्चन जो जनरल सेक्रेटरी साहब ने किया था कि इसका स्टॉक कैसे मेंटेन करना है। अनेक्चर एफ के बारे में जो जनरल परसेप्शन है डिपार्टमेंट की या कुछ हमारे दोस्तों की भी कि अनेक्चर एफ शायद स्टॉक है, जबकि अनेक्चर एफ स्टॉक नहीं है। स्टॉक क्या है? अनेक्चर एच, ये देखें ये वाली जो टैब है ये अनेक्चर एच, अनेक्चर एच स्टॉक स्टेटमेंट किसने फाइल करनी है? जो रिफंड पेमेंट है, अदर देन रिफंड पेमेंट किसी ने जो है वो स्टॉक स्टेटमेंट सेल टैक्स रिटर्न के साथ नहीं देनी है। जहाँ पे बात स्टॉक की आएगी ना वहाँ पे साथ उसकी क्वांटिटी का जिक्र लाजमी होगा, जबकि अनेक्चर एफ में तो क्वांटिटी नहीं है। अनेक्चर एफ क्या चीज़ है? अनेक्चर एफ है बैलेंस क्रेडिट, जो सेल टैक्स की रिटर्न में ये पेएबल पोर्शन में मेरा ये कैरी फॉरवर्ड जा रहा है 33.3 मिलियन है, ये 33,43,117 इसकी बाइफरकेशन मैंने देनी है कि इसमें क्या क्या है। मैं जाऊंगा अनेक्शन एफ में, अनेक्शन एफ में मेरे पास है डोमेस्टिक परचेज में वैल्यू आ रही है, डोमेस्टिक परचेज में सेल टैक्स आ रहा है जी, और इसका तीसरा पोर्शन है वैल्यू एडिशन का। मैंने इसका टोटल इस तरह इस तरीके से करना है कि मेरा जो टैक्स है वो 33,43,117 रह जाए, और उसके साथ उसकी रेलिवेंट जो वैल्यूज हैं मैंने वैल्यू जो सेल टैक्स रिटर्न में दी है, परचेज में दी है, सेल में दी है, मैंने उसको भूल जाना है। मैंने सिर्फ सेल टैक्स की रिटर्न के जो पेएबल में जो क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है मेरा टैक्स का जो पड़ा हुआ है, मैंने उसकी जो प्रोपोर्शनेट जो वैल्यूज मेरी बचती हैं वो जिस भी टैक्स रेट की है मैंने रिवर्स उसको करके मैंने वो वैल्यूज हाथ बचानी है। अगर मेरा पेएबल जीरो आ गया, सॉरी कैरी फॉरवर्ड जीरो आ रहा है, तो मैंने यहाँ पे तमाम किस्म की वैल्यू जो है वो उसको जीरो कर दी थी, और इसको किसी भी अनेक्चर के साथ मैंने अदर अनेक्चर के साथ मैंने इसकी इसका हिसाब किताब नहीं देना, मैं ना पवा दूँ। मेरे देखने में इसका अनेक्चर एफ का किरदार और एक अनेक्चर जे है ये एक खाम खा जो है वो किसी को मुसीबत में डाल देने की मुताबिक है, इसका किरदार कोई नहीं है। मैं बल्कि मैंने ये कमिश्नर अकीर के सामने भी कहा कि जनाब ये अनेक्शन एफ और अनेक्शन जे इसका किरदार जो है वो जैसे बॉडी में हमारी अपेंडिक्स है उसके अलावा कुछ भी नहीं है, नज़र में आ जाए तो ये खतरनाक है, ना नज़र में आए तो कुछ भी नहीं है इसका मतलब, तो जो भी अपेंडिक्स का भी यही किरदार है वो फट जाए तो इंसान की जान भी नहीं तो उसको निकाल के आप बाहर करें। ये दोनों का ये हालांकि ये बजट 2021 में इसकी प्रपोजल थी बकाया तौर पर कि ये अंडर कॉन्स्टिट्यूशन था कि ये दोनों अनेक्सर जो है उसको खत्म करते हैं, लेकिन खत्म किया नहीं है, बारह शायद ये खत्म हो जाए मुस्तकबिल में। इसकी तजावीज जानी चाहिए कि इनका जो है वो रेवेन्यू इम्पैक्ट के साथ कोई तौलक नहीं है, रिपोर्टिंग के साथ किसी भी किस्म का कोई तौलक नहीं है, तो लिहाजा इन दो अनेक्सर को खत्म किया जाए। जो कुछ बच जाती है आपकी वो स्टॉक रजिस्टर नहीं बनाते तो वीएफएक्स है कोई इंपोर्ट वो पिछले साल में सारा करते हैं मंत्री ने सारा सेल नहीं किया कैरी फॉरवर्ड कैसे होगा? मैं तो उसको बनाता हूँ अनेक्शन एफ को जी। देखिए जहाँ पे आपका टैक्स रिटर्न के मेन पेज के ऊपर ये पेपर में आ रहा है ना कैरी फॉरवर्ड जी, तो आप अनेक्शन एफ में भी आप टैक्स भी उतना बचाएंगे yes. और उसी की वैल्यू भी आप उतनी बचाएंगे। वो आपको आयरस वाला तो आपसे ये भी डिमांड नहीं करता कि जनाब आप अपना नेक्शन एफ जो है वो खोल के करें, आप उसको बैठ देखे मतलब आपने नेक्शन एफ रीड ही नहीं किया आपकी रिटर्न चली जाएगी, उसका फायदा कोई भी नहीं है, कैरी फॉरवर्ड फिर भी हो जाएगा। जो चीजें बच गई अगले महीने वो कैसे बदल जाएगी जितनी चीजें बच गई? देखिए मैं फिर आपको अगेन ये बात साबित करता हूँ कि ये इसका तौलक स्टॉक के साथ हर कुछ नहीं है, आप इसको जीरो जीरो भी कर दें, आप इसको कनेक्शन एफ में जीरो जीरो कर दें, आपके रिटर्न के मेन पेज के ऊपर आपका जो कैरी फॉरवर्ड है वो आपका पास सेव ऑफ एडजस्टमेंट इन नेक्स्ट टैक्स पीरियड वो मौजूद रहे। लेकिन तो मेरा एक्सपीरियंस रहा है वो ऐसे है मिसाल मैं जो
मेरा एक्सपीरियंस हुआ है कि आप जब तक एनएक्स रख में नहीं लिखते वो आपका इनविजिबल टेक्स्ट को अलाउ नहीं करता। क्रेडिट कैरी फॉरवर्ड ऑन अकाउंट ऑफ वैल्यू एडिशन टैक्स इन एनेक्सर एफ। ये वैल्यू एडिशन टैक्स क्या है? ये जो कमर्शियल इंपोर्टर एट द टाइम ऑफ इंपोर्ट 3% पे करके आ रहा होता है, ये वो वाला टैक्स है। इसकी लोकल परचेज के साथ या लोकल सप्लाई के साथ इसका कोई तो नहीं, ये आपको वहाँ पे आ रहता है। ताहम इसकी जब हम कैलकुलेशन देते हैं एनेक्सर एफ में तो जहाँ पे वो आता है ये अच्छा जो रकम जहाँ पे आएगी 501063 है उतनी ही अमाउंट जो है वो ऊपर वाली जो अमाउंट या नीचे वाली अमाउंट है उसमें से लेस करके उसको एडजस्ट अल्टीमेटली सिस्टम खुद करता है। सेल्स टैक्स ऐसे कंजम्पशन को भी लेता है नेक्स्ट ईयर की थ्रू कि आपने जो मटेरियल आपके पास परचेजेस की जो आपने सेल की उसके अगेंस्ट कंजम्पशन ड्यूटी की तो वो आपने यहाँ पे क्लियर करनी है। अगर नहीं करेंगे तो उसके मसाइल ये होंगे कि इसी बात पे मेरे ख्याल है कोई 2-3 साल पहले बहुत सारे केसों को उन्होंने जाके छापे मारे कि जिन्होंने नेक्स्ट ईयर प्रॉफिट भी नहीं उनको फिल किया हुआ था और उनके गोदामों को सीज किया और उन पर जो है हैवी टैक्सेस लगाए। आगे ख़त्म हुए या नहीं हुए वो एक अलग बात है लेकिन ये एक भी केस नेक्स्ट ईयर की बुनियाद पर जो बना था वो इस वक्त जब तक मौजूद है आपके कंजम्पशन आपकी जो आपने मतलब एट दी फेस सेल्स टैक्स की रिटर्न उस महीने की वो फेस पे ही बताया गया कि अच्छा कि ये वैल्यूएशन कितनी है असल में पर्पस इसका ये है तो आप प्रॉपर्ली चूंकि फिल नहीं करते इसको इसलिए फिर यूजलेस हो गया। अच्छा क्वेश्चन जो अनएडजस्टेड एक्सेस क्रेडिट होता है जो पहले प्रोडक्ट्स जैसे फर्टिलाइजर है पहले रिड्यूस रेट पहले ऐसे अब एग्जैक्ट उस पे आ रही है वो सब जो इनपुट टैक्स है उसकी क्या ट्रीटमेंट हो रही है बाद में और आप उसकी सप्लाई भी करेंगे एग्जैक्ट सप्लाई ठीक है एग्जैक्ट सप्लाई भी करेंगे और ये रिटर्न का जो ये पेज है ना ये कॉलम 7 इसमें देखिए ये चीज लिखी हुई है मैं अगेन इसको पढ़ देता हूँ नॉन क्रेडिटेबल इनपुट टैक्स रिलेटिंग टू एग्जैक्ट एग्जैक्ट सप्लाई होगी जहाँ पे आप आपकी उतना स्टॉक आपका सेल हो जाए आपके पास हुआ है वो हर महीने यहाँ पे उतना टैक्स जितना आपका स्टॉक सेल हो गया बाकी फिर भी आप उछाल लेते हैं उनके कोई पता नहीं है आप इस महीने जीरो करते हैं अगले महीने टैक्स लगा रहा हर महीने उसको वो करते रहेंगे जितने सप्लाई जी आप उसको लेस करते रहेंगे जब तक जब तक आपका स्टॉक खत्म नहीं होता स्टॉक के साथ ही आपका स्टॉक इसका मतलब है कि वो तो कंज्यूम हो जाएगा पर उसका कोई यूज नहीं है इस वाले से नहीं आपको पैसे वापस नहीं मिलेगा आप पैसे वापस एडजस्टमेंट के हवाले से तो नहीं उसकी एडजस्टमेंट भी आप देखें आप प्रोडक्ट की आप जो है अपना वो है नॉन टैक्सेबल है दोस्तों के सवाल टॉपिक को क्लोज करें हमारे स्पीकर साहब ने आज भैया धक मेहनत पे बात और स्लाइड में
हर चीज मिलेगी, वीडियो मिलेगी, और अगर स्पीकर साहब को ले जाना चाहते हैं तो वो भी आप वापस भूल जाते हैं। सर आज हमारे सन्ना साहब की तबीयत खराब थी तो सीनियर पेपर आए थे, हमने समझ रहे थे सीनियर पेपर में लोग आया तो सदर साहब के लिए हम सब फिर उनके बगैर वाकई कोई हमारे दिल अजीब सदर है और आज उनके बगैर तकलीफ पहली दफा की है मैंने तो बड़ी तसंगी सी हो रही है उनके बगैर। आज वो होते वो अपना फीडबैक देते तो मेरे लिए इंतहाई और हाबर साहब के लिए भी वो जो लम्हा होते तो वो बड़े अहम होते हैं जब एक फीडबैक सदर की तरफ से आता है तो वो फीडबैक आज सदर की तरफ से ना सही लेकिन हमारे सीनियर मेंबर पाकिस्तान टैक्स मार्क के दो बार जनरल सेक्रेटरी मैं उनसे गुजारिश करूँगा उसके तस्वीर में और अपने ख्याल का इजहार आज के सेशन के बारे में और अगर हमारे इमरान का जोश और मामला जो आप देख रहे हैं कि आज लोग तो मुस्तफ़िद हुए जिस तरह हुए हैं तो उसके बारे में जनाब बाबा साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज का जो प्रोग्राम है मैंने तो थोड़ा सा देखा लेकिन हम सब की सलाही जो से वाकफ है और इसीलिए यात्री महाराज ने जो यानी कि इमरान ने ऑफर कर दिया अगर वो ले जाना भी चाहे तो ले जा सकते हैं स्पीकर स्पीकर को भी जाना चाहे तो ले जाए लेकिन स्पीकर ले जाने का मतलब ये था कि आप लोग भागपुर से आए हैं आप भागते से हैं तो अगर आप वहाँ प्रोग्राम करना चाहें स्पीकर वहाँ भी पहुँच जाए अच्छा ये तो है मुझे बड़ा ये मलिक रमजान साहब वो पिछले एक हफ्ते से आज तीसरा हफ्ता हो जाएगा उनको वो यानी कॉमे में है और तो यहाँ का हिस्सा जो है ना वो हुआ था फिर उसके बाद दिमाग में चला गया दिमाग में कुछ हिस्सा हुआ अभी तक जो है ना वो अगर बुलाया जाए तो सिर्फ मामूली सा हाथ उठा के रिस्पॉन्स देते हैं बोल नहीं सकते सुन भी सुन तो रहे होंगे जो जो बात की जाए ना दूसरे नजदीक जाके तो थोड़ा सा हाथ उठा के ऐसे कर इससे ज़्यादा नहीं कभी थोड़ा सा हाथ उठाते हैं कभी थोड़ा ज़्यादा उठाते हैं लेकिन अभी तक इसमें कोई इम्प्रूवमेंट हुई नहीं ये तीन हफ्ते से तो आप सबसे मैं गुजारिश करूंगा कि ये इनके लिए हाफ सब है ना चलो ये भी मैं कहना चाह रहा था पर अभी मैं आते हुए जो है ना मेरे बिल्कुल पड़ोसी हैं मलिक साहब तो मैं आते हुए उनके घर से हो गया हूँ उनके भाई जो है मलिक रफीक साहब उनसे उनकी कंडीशन पूछ रहा मैंने कहा शायद कोई इम्प्रूवमेंट हो गई हो तो वो जो है ना बस उन्होंने बताया कि कोई इम्प्रूवमेंट हो नहीं रही यही जो तीन हफ्ते पहले जो इतना किसान था हाथ इतना उठा लेता उसको बुलाने के बाद में थोड़ा सा ज़्यादा उठा लेता इससे ज़्यादा नहीं पर दुआ चली गल मियाँ उर्दू में सेहत और ये आप जहन में रखें कि ये रमजान साहब जो है ना ये पैदल चलने के बड़े एक्सपर्ट थे यहाँ कभी नौ नंबर चुंगी प्रोग्राम हो रहा है यहाँ से पैदल जा रहे होते थे वो अलग बात है कि मैं वापस ले आया करता था या और लेता था एक बार अख्तर सिद्दीकी साहब फौत हुए थे
वो चौक ये जो बाईपास जहाज है ना चौक जो है जब आपका टाउन को सड़क जाती है उस चौक से थोड़ा सा आगे जाके वो तो रोड के ऊपर उनका घर था तकरीबन उनका घर के नजदीक पहुंच गए थे पैदल जा रहे थे और गर्मी का मौसम था तो जो इतना चलने वाला बंदा है उनके साथ अगर ये ऐसा हुआ है तो हम जो है ना जो एक्सरसाइज नहीं करते चलते फिरते नहीं है तो हमारा भी तो फिर तो बाकी जो है ये आज के मौजूद के मतलब जो है ये है कि मेरे थोड़े से कुछ इन्फॉर्मेशन हैं इनके इनकम टैक्स रिटर्न के मतलब कह रहे हैं सी एल टैक्स रिटर्न के मतलब कह रहे हैं विदहोल्डिंग स्टेटमेंट के मतलब कह रहे हैं पोजीशन ये है कि जब भी कोई चीज़ वहाँ हमने सबमिट करनी होती है किसी लॉ के तहत उस लॉ के तहत एक रूल बनता है रूल में उसमें मटीरियल एक दे दिया जाता है ये जो है ना ये फॉर्मेट है आपने इसके मुताबिक इन्फॉर्मेशन देनी है अब अगर रूल में कोई तब्दीली करनी हो एक कॉमा या फुल स्टॉप भी ऐड करना होगा उसका एक प्रोसीजर है पहले ड्राफ्ट रूल आएगा फिर उसके बाद फाइनल रूल बनेगा और वहाँ जाएगा लेकिन मैं देख रहा हूँ जब से ये प्रान आया हुआ है उस वक्त से मैं देख रहा हूँ कि इनकम टैक्स रिटर्न रूल में कुछ और होती है और यहाँ जो है ना ये सिस्टम में जो अपलोड की होती है इनकम टैक्स में कुछ और होती है काफ़ी तब्दीलियाँ होती हैं और इसी तरह सी एल टैक्स के रिटर्न में भी जो रूल है वहाँ कुछ जो चीज़ वहाँ है ये इसमें नहीं है या तो इसको जो है वो ऐसे करें कि इस और अच्छा हाँ ये भी आपको बता दूँ बात का आपको प्रॉब्लम किसी का आता है उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने के लिए उस वक्त अभी वहाँ अमेंडमेंट है मॉडिफिकेशन कर देते हैं और बात का कई ऐसी मॉडिफिकेशन कर जाते हैं जिसका आपको पता तक नहीं होता बाद में एक दूसरे से पूछने के बाद होता है यार उन्होंने ये कर देते इस तरह करोगे तो ऐसे हो जाएगा तो ये जो है ना ये टेक्निकली ये पढ़े लिखे लोगों का या एक कानून के तहत जहाँ चीज़ें होती हैं वहाँ का ये काम नहीं है ये जो है वो जो है अपनी मर्जी से ही जब मर्जी और उस फॉर्मेट में कोई अमेंडमेंट कर देते हैं तो ये हमें चाहिए कि हमें खत्म करना चाहिए और अगर कोई अमेंडमेंट करनी है तो प्रॉपर प्रोसीजर से करें उस प्रोसीजर का फायदा ये होगा कि वो हर बंदे को जगह में आ जाएगी कि अब इसमें ये अमेंडमेंट हुई है तो ये जो है ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है इसको हमें जो है ना बार लेवल पे हमें ट्रैक करना चाहिए ताकि उनको जो है ना वैसे होना तो ये चाहिए कि हम इनिशियली एक थोड़ी सी वर्किंग करें एक रिटर्न फॉर्म जो रूल के अंदर दे रखी है उसको ले लें और उसके बाद जो है जो सिस्टम के अंदर है उसको ले लें अब हम उनको बताएं कि जी रूल ये जो चीज़ें ये रूल में नहीं है या ये रूल में है वहाँ नहीं है ये दोनों तरह का वहाँ चलता है रूल में कुछ चीज़ें हैं वहाँ नहीं है जो रूल के अंदर लॉ के तहत बनी हुई है तो उसमें है वहाँ नहीं है और बेशुमार चीज़ें जो रूल में नहीं है इधर है तो बस मैं यही चाहूँगा कि इसको मतलब हमें मिलजुल के काम करना चाहिए और पहले हमें ऐसे पॉइंट्स निकालना चाहिए कि भाई रूल में क्या है और इधर एक्चुअल फील्ड यानी जो अपलोड किया उसमें क्या है शुक्रिया तकलीफ का बना था काम को करने के लिए और चाय की दावा देने के लिए मैं बहुत सफदर अंसारी साहब से गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएँ आज सुबह के दिन इतनी बड़ी तादाद में इमरान का नाम आना हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है इस टॉपिक की अहमियत का भी अंदाज़ा होता है और जनाब स्पीकर हमारे मामा सईद साहब इनका भी एक अहम रोल है जिसको सुनने के लिए लोग उनका नाम लिख दें तो वैसे भी आ सकते हैं कि कुछ बात सुनने को और समझने को और कोई प्रोफेशनल लाइफ में कुछ सीखने को मिलेगा तो सफदर साहब से सारे साहब से गुजारिश है कि तमाम चीज़ों को मद्देनजर रख के मेहमानों का शुक्रिया अदा कर दें स्पीकर साहब का शुक्रिया अदा कर दें और चाय की दावत बहुत अच्छा प्रोग्राम किया स्पेशली हाफिज़ साहब का बहुत ही अच्छे और माहिर हैं इंदाज़ से तमाम लोगों का आया हमारी रहनमई की और तमाम हाज़रीन का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया